नमस्ते दोस्तों, देखो आज हमारे पास क्या है। लियो द ट्रक आज एक बहुत बड़ी मशीन बनाने वाला है। यह है एक रोड रोलर। चलो इसे मिलकर जोड़ते हैं कि दो बड़े पहिए, एक लेफ्ट में और एक राइट में। चलो अब हमारी गाड़ी चलने के लिए तैयार है। दो ड्राइवर की सीट और इंजन। ए फ्लैट बारी है इंजन की जो इस रोलर को ताकत देगा। ब्रम BRRRUM। इंजन के आगे लगाते हैं ड्राइवर की सीट जहां लियो बैठेगा, और ये गया स्टीयरिंग व्हील ताकि हम इसे मोड़ सके। 3 बड़ा रोलर द ड्रम। ए फ्लैट आता है सबसे जरूरी हिस्सा। देखो ये कितना बड़ा और भारी है। इसे कहते हैं ड्रम। इसे हम आगे वाले ब्रैकेट में ऐसे फिट कर देते हैं। वाओ, ए फ्लैट ये सड़क को एकदम बराबर कर देगा। 4 छत और लाइट्स। फिनिशिंग टचेस। बारिश से बचने के लिए हम लगाएंगे एक छत रूफ, और रात में रास्ता देखने के लिए ये रही लाइट्स। आखिर में इंजन का धूल निकलने के लिए लगाते हैं ये एग्जॉस्ट पाइप। एंडिंग लाइन तादा। हमारा रोड रोलर तैयार है। लियो ने कर दिखाया। ए फ्लैट हम नई सड़क बनाएंगे। अगली बार मिलेंगे एक नई गाड़ी के साथ। बाय बाय।